चैनल। आज मैं आपको चिल्ली की रेसिपी शेयर करूंगी। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम सूजी लेंगे और बारीक कटे हुए प्याज और टमाटर लेंगे। पहले हम काट लेते हैं। अब हम प्याज को काटेंगे बारीक बारीक। इन सब चीजों को बारीक बारीक पहले काट लेंगे और फिर सूजी में मिक्स करके सभी मसाले डालेंगे। पहले काटने का काम सारे करते हैं। अब हम इसको सूजी में मिक्स करेंगे, टमाटर और बारीक कटे हुए प्याज को। और इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम नमक लेंगे टेस्ट अनुसार, हरा धनिया भी देंगे और ये पिसा हुआ धनिया भी देंगे। लाल मिर्च पाउडर, हमारा बाउल छोटा लगे इसलिए इसको बड़े बाउल में ट्रांसफर करेंगे। पहले इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फिर इसमें धीरे धीरे पानी ऐड करेंगे। नहीं बोलेगा। 5 से 10 मिनट के लिए इसको ढककर रख देंगे सोक करने के लिए, ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। अब हमारे चिल्ली का बैटर रेडी हो गया है। इसको टोटल 10 मिनट हो गए। अगर गाढ़ा पेस्ट लगे तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसे बनाना शुरू करेंगे।
हम इसे सॉस, चटनी या किसी भी चीज के साथ सर्व कर सकते हैं। अब बैटर को हम तवे के ऊपर डालेंगे। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और आगे जो भी आपको रेसिपी चाहिए उसके लिए आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू।